आज मैं आपको बताने वाला हूँ पीपल के पेड़ के बारे में कुछ साइंटिफिक फैक्ट। देखो भाई, सबसे पहले जो ये आप देख रहे हो, इसका जो वेनेशन देख रहे हो आप, बिल्कुल रेटिकुलर वेनेशन है। और रेटिकुलर वेनेशन का मतलब ये होता है कि इसका जो वेन का अरेंजमेंट है बिल्कुल नेटवर्क के जैसा, यानी नेट लाइक जाल के जैसा है। और जिसका वेनेशन रेटिकुलेट होता है उसका जो रूट का टाइप होता है तो वो होता है टेप रूट। और जो प्लांट टेप रूट होता है, जिस प्लांट के पास टेप रूट रहता है वो प्लांट होता है डाइकोट। इसका मतलब उसमें जो है 2 कोटिलेडन होगा।